माई सेल्फ प्रियंका वर्मा। वेलकम टू किड्स क्लब डिजिटल क्लास। आज हम क्लास यूकेजी सब्जेक्ट इंग्लिश का वीडियो देखेंगे। हम साउंड ऑफ ओ पढ़ेंगे। आज क्या बोलते हैं? साउंड ऑफ ओ। इसको क्या पढ़ते हैं? ओ। क्या पढ़ते हैं? ओ। ठीक है। हम प्रीवियस वीडियो में साउंड ऑफ ए, साउंड ऑफ ई, साउंड ऑफ आई पढ़ चुके हैं। आज हम पढ़ेंगे साउंड ऑफ ओ। ठीक है, चलिए देखिए यहाँ आपको ओ इन सब पिक्चर्स के नेम में ओ दिख रहा है। क्यों? क्योंकि ये हाईलाइट है। हाईलाइट दिख रहा है रेड कलर से, सब में ओ है क्योंकि हम क्या पढ़ रहे हैं? साउंड ऑफ ओ, इसलिए ओ आएगा। तो हम इसको क्या पढ़ते हैं? मैंने आपको जब साउंड ऑफ ए का यूज़ बताया था, सबसे पहले मैंने आपको कुछ लेटर बताए थे, मतलब ए से जेड तक कुछ अल्फ़ाबेट लेटर थे। और उसमें मैंने ये बताया था कि ए को हम क्या पढ़ते हैं? अ, बी को ब, ये सब मैंने आपको बताया था। तो हम वैसे ही रीड कर सकते हैं। जैसे मैंने बताया था एम को हम क्या पढ़ते हैं? म, पी को पा, एल को ल, जी को ग, आर र, डी ड, जे ज, जी ग, डी ड टी ट, डी ड जी ग। ऐसे ही हमें इसे पढ़ना है। जैसे ये पिक्चर म ओ, पहले तो स्पेलिंग हुई एम ओ पी। अब हम इसको कैसे पढ़ेंगे? म, एम को क्या बोलते हैं हम? म। क्या पढ़ते हैं एम को? म। तो म ओ प, तो इसको एक साथ कैसे बोलेंगे? मॉप। फिर एल ओ जी, तो ल ओ ग, लॉग। जे ओ जी, ज ओ ग, जॉग। आर ओ डी, र ओ ड, रोड। डी ओ टी, ड ओ ट, डॉट। डी ओ जी, तो ड ओ जी मतलब डॉग। ठीक है। ऐसे ही यहाँ भी दिए हैं वर्ड्स, मतलब लिसन टू द ओ साउंड, व्हाट डज इट से। ठीक है। बी ओ बी, ब ओ ब, बॉब। ज ओ ब, जॉब। म ओ ब, मॉब। क ओ ब, कॉब। स ओ ब, सॉब। क ओ डी, कॉड। जी ओ डी मतलब ग ओ डी, ग ओ ड, गॉड। र ओ ड, रॉड। न ओ ड, नॉट। प ओ ड, पॉट। फ ओ ग, फॉग। ड ओ ग, डॉग। ह ओ ग, हॉग। ज ओ ग, जॉग। ल ओ ग, लॉग। मतलब इसमें जो ओ है, मतलब इसमें जो ओ से क्या बनता है? ओखली का, तो वो किससे मिक्स हो गया? इससे। जैसे ड, तो ड और ट, डॉट। ह और ट, हॉट। क और ट, कॉट। प और ट, पॉट। न और ट, नॉट। ब ओ न, बॉन। ड ओ न, डॉन। स ओ न, सन। प ओ प, पॉप। टी ओ प, टॉप। ठीक है। ऐसे ही आपको भी रीड करना है। बॉक्स मैंने एक बार बता दिया आपको कैसे पढ़ना है। ठीक है। हॉट पॉट। ठीक है। जैसे लेट्स रीड सिंपल साउंड सेंटेंस। जैसे टॉम हैज़ अ टॉप, एन ऑक्स एंड फॉक्स। बॉब हैज़ अ डॉग, द पॉट इज हॉट, द डॉट ऑन अ बॉक्स, अ डॉग ऑन अ कॉट, it is a box, the road is hot,
दिस इज ब्राउन डॉग। ठीक है, आगे अब हमें कंप्लीट करना है पिक्चर्स देखकर इनके नेम। लुक एट द पिक्चर एंड राइट द नेम्स। ठीक है, चलिए सबसे पहले तो है, ये क्या है? TOP, टॉप। क्या है ये? TOP, टॉप। ये मॉप, मतलब MOP, मॉप। ये जॉग, JOG। ये फॉक्स, FOX। आप राइट द 2 राइमिंग वर्ड्स ऑफ ईच पिक्चर। अब ये राइमिंग वर्ड्स दिए हैं, जैसे ये क्या है? बॉक्स, तो BOX, बॉक्स। ये पॉट, POT, पॉट। ये लॉग, LOG, लॉग। अब देखिए यहाँ क्या करना है, यहाँ कुछ ब्लैंक बॉक्स दिए हैं, बीच में बिटवीन में उन्होंने क्या लिखा है? O। ठीक है, O लिखा है। अब ये पिक्चर्स देखकर हमें ये पता करना है कि इनमें कौन सा लेटर आएगा। ठीक है, जैसे ये काय की पिक्चर है, क्या बोलते हैं इसको हम? डॉग। तो यहाँ ऑलरेडी लिखा है, क्या लिखना है हमें? DO लिखा है G। डॉग की स्पेलिंग क्या होती है? DOG, डॉग। अब ये क्या दिख रहा है आपको? बॉक्स। बॉक्स की स्पेलिंग क्या होती है? BOX। तो O ऑलरेडी लिखा है, हमें क्या लिखना है? B, स्पेलिंग होती है बॉक्स की BOX, तो हमें क्या लिखना है यहाँ? X। कंप्लीट। ओके, थैंक यू।